टॉप 5 अमेजिंग फैक्ट। नंबर 1, नेपच्यून एक ऐसा ग्रह है जहां पर हीरो की बारिश होती है। नंबर 2, जब आप गूगल पर 2415433903 सर्च करते हैं तो आपको फ्रिज में अपनी गर्दन डाले हुए लोगों की तस्वीरें देखने को मिलेगी। नंबर 3, 1 घंटे डरावनी फिल्म देखने से 30 मिनट तक पैदल चलने के बराबर कैलोरी जल जाती है। नंबर 4, सपने में मरने के ठीक पहले हम इसलिए जाग जाते हैं क्योंकि दिमाग को ये नहीं पता होता है कि मरने के बाद क्या होगा। नंबर 5, नॉर्वे में क्रिसमस की शाम को लोग झाड़ू छुपा कर रख देते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस दिन चुड़ैल घूमने निकलती है और कहीं वो झाड़ू चुरा कर ना ले जाए।